तो चलो गाइस आज देखते हैं कौन जीतता है, भयंकर परी, भैमार या तिमनासा या बालवीर। चलो देखते हैं। चलो तो नंबर 1 पे आता है भयंकर परी, तो नंबर 2 पे आता है भैमार, तो नंबर 3 पे आता है तिमनासा, तो नंबर 4 पे आता है बच्चों को बचाने वाला बालवीर। क्या गाइस बालवीर इससे पार कर पाएगा? बड़े बड़े सेलिब्रिटी के सब लोग वीडियो को लाइक करते हैं। चलो आप देखते हैं मार्केट में वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करते हैं जो मस्त का प्यार करता है, बस वही है। ओ भाई मुझे तो लग रहा है बालवीर इसे बहुत आसानी से पार कर लेगा। ओ भाई बालवीर ने तो इसे बहुत आसानी से पार कर लिया। तो आज का विजेता हुआ बच्चों को बचाने वाला बालवीर।